सैमसंग का साउंड बार है और ये उसमें प्रॉब्लम क्या थी, साउंड बार से कनेक्ट हो रहा था, इंडिकेटर भी शो कर रहा था ये रेस का, लेकिन नो साउंड की प्रॉब्लम में था। दो घंटे मेहनत करने के बाद इस फॉल्ट को रिजॉल्व कर पाए। पूरा नेटवर्किंग ये वाला पूरा रिपेयर कर मारा, सब कुछ, ये आईसी दोनों बदल दिया, सब कुछ बदल दिया है। और लास्ट में पता चला है कि जो आईसी लगी हुई है ऑडियो सिग्नल की, इसके यहाँ पर वोल्टेज है ना मिसिंग हो रहे हैं। जैसे ही कनेक्ट होता है वैसे ही वोल्टेज है ना ड्रॉप हो जाते हैं। ऑन कंडीशन में जैसे कनेक्ट नहीं था उस समय वोल्टेज चेक करे थे तो उस समय सब कुछ ठीक दिखा रहा था। यहाँ पे आईसी लगा रखी थी 5 पिन की, उसकी जगह पे ये कन्वर्टर यूज़ किया हुआ है 3.3 वोल्ट का। ये ऑडियो आईसी भी रिप्लेस कर चुके हैं और आउटपुट की आईसी ये है और ये सिग्नल वाली आईसी है, ये दोनों ही रिप्लेस कर चुके हैं, लेकिन फिर भी बात नहीं बनी। फिर ये ऑडियो रिसीवर को भी रिपेयर कर चुके, सारे इसकी रेजिस्टेंस वगैरह सब कुछ देख चुके, तब भी कोई बात नहीं बनी। लास्ट में जब चलते समय और जब वोल्टेज देखा तो वोल्टेज है ना ड्रॉप हो रही थी, हल्की सी मामूली सी 2.5 वोल्ट बन रही थी और रिक्वायरमेंट 3.3 वोल्ट की है। रिपेयर हो चुका है और इसका जो मेन है वो ये रहा, रखा हुआ है। चलाते हैं, टेस्टिंग कराएंगे दूसरे।